अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है आपका। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप खुश रहें और हमेशा खुश रहें, आमीन सुम्मा आमीन। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने लगी हूँ चिकन रोस्ट, वो भी अपने स्टाइल में। इसके लिए मैंने ये 2 लेग पीस लिए हैं और इनको मैं लगा रही हूँ कट। ये देखिए जी, थोड़े थोड़े वक्फे पे मैंने इसको कट लगा लिया है। ये देखें जी, 2 नीचे लग गए हैं, 2 ऊपर लग गए हैं, 2 मैं इस साइड पे लगा देती हूँ दोनों तरफ से। और इसी तरह मैं दूसरे पीस को भी इसी तरह कट लगा लेती हूँ। उम्मीद है आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी जो मैं अपने तरीके से बना रही हूँ। और ये देखें जी, इसको मैंने दोनों साइड से कट लगा लिया है और अब मैं इसको धोने के लिए रखूँगी। और धोने का तरीका सब जानते हैं जी। पहले लिया पानी, एक बाउल में आप पानी ले लें और उसमें डालें जी 1 चम्मच नमक, और ये मैंने डाल दिया वाइट सिरका। ये देखें 2-3 चम्मच मैंने डाल दिया। और अब इसमें मैं ये चिकन जो है इसमें डिप करके रख दूँगी तकरीबन हाफ़ ओवर के लिए, ताकि ये अच्छे से साफ़ हो जाएगा और इसके अंदर जो खून या कुछ भी होगा वो सारा बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो जाएगा। वैसे भी मैं चिकन या कोई भी गोश्त धोऊँ तो मैं इसी तरह सिरका डाल के ही धोती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देखें जी, इसको मैंने बहुत अच्छे से धो लिया है। देखें कितना साफ़ सुथरा हो गया है। और ये मैंने लिया है फ्राई पैन और इसमें थोड़ा सा घी डाल के और इसको तेज़ आंच पे मैंने ग्रिल कर लेना है दोनों साइडों से, सिर्फ 2-2 मिनट के लिए, इसको कलर देने के लिए। ये देखें जी, एक तरफ से हो गया, इसी तरह हम पलट के दूसरी तरफ से भी 2 मिनट के लिए इसको सेक लेंगे और बड़ा ज़बरदस्त सा कलर इसको आ जाएगा। ये देखें जी, माशाल्लाह माशाल्लाह कितना प्यारा। चिकन लवर्स तो खुश हो जाएंगे, आजकल के बच्चे बस चिकन चिकन करते हैं जी। और इसके लिए अब मैंने ये ले लिए हैं मसाले, और इसमें मैंने लिया है नमक, सुरख मिर्च, हल्दी, ज़ीरा पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, और ये मैंने लिया है तिक्का मसाला। तो तिक्का मसाला मैंने थोड़ा सा ज़्यादा लिया है ताकि इसका टेस्ट अच्छा बने। और इस तरह मैं सारे मसालों को पहले कर रही हूँ मिक्स। सब मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया। और जैसे जैसे मैं बना रही हूँ आप इसी तरह बनाएंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा, बहुत पसंद आएगा और आप दोबारा से भी बनाएंगे इंशाल्लाह ताला। 1 चम्मच मैंने इसमें ले लिया है लहसुन अदरक का पेस्ट, और 1 चम्मच मैंने ले लिया है लेमन का रस, और 2 चम्मच मैंने इसमें दही के डाले हैं। और अब इन सब को मिक्स करके हम बना लेंगे एक पेस्ट। ये देखें जी, अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लिया और ये पेस्ट हम लगाएंगे चिकन पीसीस के ऊपर। हाथ से बहुत अच्छे से मल के इसको लगाना है और जो कट है उसके अंदर तक लगाना है, ताकि ये मसाला अंदर तक चला जाए और कहीं से ये फीका ना रहे। ये देखें, हाथ से आपने इसको अच्छे से रब करके तो फिर बनाना है दोनों साइडों से बहुत अच्छे से मसाला मैं लगा के, और इसको फिर मैं कवर करके रख दूंगी फ्रिज में। आपके पास ज़्यादा टाइम हो तो ज़्यादा रखिएगा, मैंने सिर्फ हाफ ओवर रखा है। और मैंने लिया है ये फ्राई पैन और इसमें जो है वो ऑयल मैंने डाल दिया हुआ है। और इसमें मैं दोनों लेग पीस रख के, और जो इसका थोड़ा सा मसाला था प्लेट में उसमें मैंने हल्का सा पानी डाल के वो भी डाल दिया है। और इसको मैं कवर कर रही हूँ तवे से, ताकि इसके ऊपर थोड़ा वज़न रहेगा। और बिल्कुल पहले थोड़ी देर आपने तेज़ आंच रखनी है और बाद में बिल्कुल स्लो आंच पे इसको पकाना है। तकरीबन 15 मिनट मैंने एक साइड से पकाया है और 15 से 20 मिनट मैंने इसको दूसरी साइड से पकाया है, फिर इसी तरह ही कवर करके। ये देखें जी, इसको इस तरह पलट लेना है ताकि ये दोनों साइडों से पलट के बहुत अच्छे से कुक हो जाए। ये देखें जी, इस तरह पलट के तो फिर मैंने इसके ऊपर दोबारा से तवे से इसको कवर कर दिया है इस तरह से। और तकरीबन 20 मिनट के बाद तवा उठाया है और ये देखें जी, हमारा चिकन तैयार है। और इसके साथ मैंने तवे को सीधा किया और इसके ऊपर थोड़ा सा वही ऑयल मैंने डाल लिया है, और इस पे मैं डाल रही हूँ साथ में सब्जियाँ।
सब्जियों के साथ इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा। इसमें मैंने लिया है एक टमाटर छोटा सा, थोड़ी सी शिमला मिर्च और थोड़ा सा प्याज। इनको मैंने मोटा मोटा काट लिया है और तवे के ऊपर डाल के इसको मैं सॉटेड कर रही हूँ। और इसमें मैं इसको थोड़ा सा हिला जला के, ये देखें जी, बिल्कुल इसको कवर नहीं करना, बस ऐसे ही क्रंची सा इसको बना लेना है। इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। और इसके ऊपर मैं डालूँगी जी, पहले मैं डाल रही हूँ काली मिर्च थोड़ी सी, हाथ से मैंने इसके ऊपर स्प्रेड कर दिया है। और फिर मैं डालूँगी हल्का सा नमक। इससे इसका टेस्ट बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा। और इसको हम पकाएंगे बिल्कुल थोड़ी देर के लिए। ये देखें जी, नमक भी मैंने इसके ऊपर डाल दिया है और हम इसको थोड़ी देर के लिए ही बस पकाएंगे। ज़्यादा देर इसको नहीं पकाना, बस थोड़े से ये सॉफ्ट होंगे और खाने में बहुत मज़े के लगेंगे। तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आप मेरी रेसिपी को पसंद करेंगे। और जिसको मेरी रेसिपी पसंद आए प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और नए देखने वाले जो हैं वो लाजमी जो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपकी बहुत मेहरबानी होगी, आपका प्यार होगा मेरे लिए। और ये देखें जी, ये हमारी वेजिटेबल्स जो हैं ये तकरीबन तैयार हो गई हैं। बस थोड़ा सा ही इसको मैंने पकाना है और मैंने फिर इसको प्लेट में निकाल लेना है। और देखें जी, कितना मज़े का हमारा ये खाना तैयार हो गया है। ये देखें जी, माशाल्लाह माशाल्लाह, कलर कितने प्यारे लगते हैं। ये थोड़ी सी रेड शिमला मिर्च है और थोड़ी सी ग्रीन है और एक टमाटर और थोड़ा सा प्याज है। ये जी, ये मैंने प्लेट में निकाल ली है। और मैं अब आपको दिखाऊंगी कि ये सब तैयार होके कैसा लग रहा है। ये देखें जी, माशाल्लाह, चिकन भी तैयार है, सब्ज़ी भी तैयार है। और इसके साथ मैंने लिया है दही और उसके ऊपर मैंने डाला है सॉस, चिकन गार्लिक सॉस मैंने डाला है। और उसको मैंने एफ़ की शक्ल दिया और एफ़ को मैंने कर दिया है मिक्स, यानी कि फातिमा। और इस तरह ये हमारी सॉस जो है वो तैयार हो गया। और ये देखें जी, माशाल्लाह माशाल्लाह, कितना ज़बरदस्त चिकन तैयार हुआ है। और देखें जी, ये बिल्कुल अच्छे से कुक हो चुका है और टेस्ट भी बहुत पसंद आया है मुझे। आपको भी ऐसे ही अच्छा लगेगा तो आप ज़रूर बनाइएगा और मुझे बताइएगा। अल्लाह हाफिज़।